Hello guys, iti ami khan Shukhovi Train lik jaga de ase, train station jaga de. Apang ki tu blog tu apang ke dikhai de ase. Hey sabi. Hey,你们改个位。एक काउंटर जगह टिकट काटा लगा जगह ट्रेन आई के ना से क्या वैसे गाइस इति आमी खान तो Shukhovi ट्रेन स्टेशन जाई के ना से अपन के आमी जगह दिखाई दे से ब्लॉग तो ना इने अपन साइड भी स्किप कर के ना आमिला दीदी आमिला माकी साथिला माकी और दीदीला मत तांदो फेल जाई छे नियर निमिते ना आमी खान बेराई के ना आई आसे आपहां के भी दिखाई दे से बरम पर आमिला वीडियो तो स्किप न कर दिबी और इगना आपहां खुशी पाइ सके तो शेयर लाइक कर दिबी कोइना आपहां के रिक्वेस्ट कर से लास्ट पिलाई जिसे आमी खान तो दे स्टेशन आसे फुलेगा के फुलेगा जाय जाबो चेतक जागे ना से इते तो मैं ठीक तला माथा जगह पहुंचे आपहां के दिखाई दिबो ते माथा से ट्रेन लगा माथा ना आमी भी फर्स्ट टाइम देखी आसी किंगा चलाई तान दिखाई दे से तो आमी खान सब जगह घूरी के ना आइसे इजे आमी खान तो गोडे वापस जाय वाले आसे गाइस इतो ट्रेन तो गुवाहाटी तक जाइसे गुवाहाटी पर इंगना अरुणाचल तक जाइसे अरुणाचल पर ताते पर कुन ट्रेन लेक से इतमा तक जाइसे और नितो ट्रेन तो हजु 9 बजे पर Shukhovi ट्रेन स्टेशन तक पहुंचे और इंगना शाम 5 बजे पे तो मूव करो गुवाहाटी ते आपहां के इतो भी टाइम भी कोइ दियासे आम्बो